किस बात का इतराना है, फिर किस बात का घमंड है? ये मैंने किया है, ये मैंने किया। मैंने कुछ नहीं किया है, मैंने कुछ नहीं किया है। जो दिया है मेरे रब ने दिया और ये उसका एहसान है। मैं काबिल भी नहीं हूं। यकीन जाने हमारे गुनाह इतने हैं कि हमें तो खाना भी ना मिले, पानी भी ना मिले, ऑक्सीजन भी ना मिले। इतने बड़े नाफरमान को कोई इज्जत देता है, इतने बड़े नाफरमान को कोई रिस्क देता है। सब उसकी मेहरबानी है। और सुभान अल्लाह, जो इसको मान लेता है ना, जो इसको एक्सेप्ट कर लेता है, सुभान अल्लाह। सच बताओ, हमें कोई नेमत दे, कोई तोहफा दे, अब उसका शुक्रिया अदा करें। हमने कोई कमाल नहीं किया, अरे उसकी मेहरबानी थी। मगर इस रब की शान दे